यूएसए की नीना को बचपन से एक रेयर न्यूरोलॉजिकल कंडीशन थी। जब भी उसे स्नीज आती, उसके बाद वो अचानक गाना गाने लगती। डॉक्टर्स ने कहा, ये एक ब्रेन ग्लिच है जो स्नीज के बाद म्यूजिकल मेमोरी एक्टिवेट कर देता है। हर स्नीज के बाद वो रैंडम बॉलीवुड या हॉलीवुड ट्यून गाती। स्कूल में टीचर्स परेशान हो जाते थे। स्नीज आते ही क्लास में कॉन्सर्ट चालू। एक बार असेंबली में स्नीज आई और उसने नेशनल एंथम पूरा गा दिया। पेरेंट्स ने ट्रीटमेंट कराया, मेडिकेशन दी गई, लेकिन कोई परमानेंट सॉल्यूशन नहीं मिला। अब नीना ने इसे अपना टैलेंट बना लिया और एक सिंगर बन चुकी है। सोशल मीडिया पर उसका नाम है सिंगिंग स्नीज गर्ल। अब जब भी उसे छींक आती है, लोग कहते हैं बस स्नीज आ जाए, शो शुरू हो जाएगा। मोर ऐसे रेयर और एंटरटेनिंग मेडिकल स्टोरीज के लिए चैनल को फॉलो करो।